Himanshu Kumar, please pick up the phone. Himanshu Kumar, please pick up the phone. Himanshu Kumar, please pick up. दोस्तों वीडियो देखने से पहले ये वाला काम ज़रूर कर लें। ये सब्सक्राइब लिखा है ना काला काला SUBSRAB, ठीक है, इस पर एक बार टच कर लें तो ये इस तरह से घंटी आ जाएगी इसमें। और घंटी आने के बाद फिर इस पर एक बार टच करें और ये ALL पर क्लिक कर दें घंटी पर, ठीक है। उसके बाद में एक ऑप्शन इस साइड आएगा अंगूठे का निशान, तो इस पर भी एक बार टच कर ली तो इस तरह से ये भी काला हो जाएगा। दोनों चीज़ काली होना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों यहाँ पर टच करने के लिए। आप आगे वीडियो देखिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल रिंगफोल्यू पर। आज हम आपको बताएंगे हिमांशु नाम की रिंगटोन को कैसे डाउनलोड करना है। हिमांशु नाम काफ़ी आकर्षक होता है और लोगों को पसंद आता है, और हिमांशु नाम के लड़के खूबसूरत होते, आकर्षक होते। चलिए बताते हैं आगे की प्रोसेस। चलिए देखते हैं। अब आपको जाना है क्रोम ब्राउज़र में। यहाँ लिखना है HIMANSHU, हिमांशु नाम रिंगटोन डाउनलोड सर्च कर देना है। यहाँ क्लिक करना है। इस तरह से रिंगटोन खुल के आ जाएंगी। हिमांशु कुमार, आपके पिताजी का फोन आ रहा है। हिमांशु कुमार, आपके पिताजी का फोन आ रहा है। हिमांशु कुमार, आपके पिता। इस तरह से रिंगटोन डाउनलोड हो जाएगी। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।